कम जगह या स्मॉल स्पेस में टमाटर की बम्पर फसल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कम जगह या स्मॉल स्पेस जैसे कि गमलों में ज्यादा से ज्यादा टमाटर कैसे ले सकते हैं ऑर्गेनिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजिएगा स्मॉल स्पेस या कम जगह में टमाटर की दम फसल किस तरह ली जाए ये बताने के पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की गार्डनिंग टिप्स और गार्डनिंग आइडिया शेयर करे जाते हैं सब्सक्राइब करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है आप यहाँ पर जाइए और तो क्लिक करेंगे तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप भी अपने गमलों से टमाटर की बम्पर पैदावार कैसे ले सकते हैं टमाटर की गमलों में बम्पर फसल लेने के लिए आपको क्या क्या करना है आइए देखते हैं इस वीडियो को आगे देखते रहिए मैं आपको बताऊंगा कि आप भी एक कंटेनर या स्मॉल स्पेस में ज्यादा सब्जियां कैसे ले सकते हैं जैसे आप देख रहे हैं कि इस कंटेनर में छोटी सी जगह में या स्मॉल स्पेस में बहुत सारे टमाटर लगे हुए हैं डेंस रूप से काफ़ी सघन इसमें टमाटर लगे हुए हैं इस पोर्ट या कंटेनर का साइज़ करीब ये दो फिट डायमीटर में है और इसकी ऊंचाई करीब एक फिट होगी तो इसमें काफ़ी मात्रा में टमाटर लगे हैं करीब इसमें नौ पौधे टमाटर के हैं और जैसे आप देख रहे हैं इसमें फूल आना भी शुरू हो गए हैं और ये कुछ ही दिनों बाद ये टमाटर में इसमें पौधे में फलने लगेंगे आगे आपको मैं वीडियो में बताऊंगा कि कैसे स्मॉल स्पेस में या छोटे कंटेनर में हम ज़्यादा सब्ज़ियाँ कैसे ले सकते हैं इस कंटेनर में टमाटर की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है जैसे आपको दिख रहा होगा काफ़ी तंदुरुस्त नज़र आ रहे हैं पौधे टमाटर के और ये काफ़ी ये फ्रेश और हरे भी दिख रहे हैं कंटेनर में हमने जो स्मॉल स्पेस में टमाटर लगाए थे उसको सपोर्ट देने के लिए मैंने कुछ यहाँ पर देखे जैसे आप ये रोड से इसको टाई कर दिया ताकि इसको इससे इस पौधे को सपोर्ट मिल जाए और ऊपर भी मैंने इसको एक थ्रेड से टाई कर दिया है ताकि जब ये इसकी जो ब्रांचेस से बढ़े तो इसको इन रस्सियों और ये प्लास्टिक की रोड से सपोर्ट मिल जाए स्मॉल स्पेस में जो टमाटर लगे हुए थे वो अब फलना शुरू हो गए हैं और इसमें काफ़ी मात्रा में फूल भी आ रहे हैं और काफ़ी आपको जैसे अभी फल भी नज़र आ रहे हैं तो इस टब में नौ टमाटर लगे हुए थे और सभी में फूल और फल आ रहे हैं तो ये डेंस गार्डनिंग के लिए बहुत अच्छा तरीका है जिसमें आप कम जगह में या स्मॉल स्पेस में ज़्यादा सब्जियां प्राप्त कर सकते हैं स्मॉल स्पेस गार्डनिंग के उदाहरण में जो टमाटर लगाए हैं उसका मैंने आपको ऊपरी हिस्सा तो बताया अब मैं इसके नीचे वाले हिस्से में ले जाऊंगा तो जैसे आप अभी देख रहे होंगे इसमें काफी घनी संख्या में बहुत ही स्मॉल स्पेस में करीब नौ पौधे टमाटर के लगे हुए हैं अगर आप भी टमाटर या अन्य किसी भी प्रकार की सब्जी की स्मॉल स्पेस या छोटी जगह में या फिर कंटेनर या पोर्ट में बम्पर उपज लेना चाहते हैं तो आपको भी अपने कंटेनर के पौधों की नियमित रूप से सिंचाई करनी पड़ेगी हो सकता है आपको दिन में दो बार पानी देना पड़े या हो सकता है इससे भी ज़्यादा आपको पानी देने की आवश्यकता पड़ सकती है अपनी स्क्रीन पर अभी आप जो टमाटर को देख रहे हैं इसमें मैंने नियमित रूप से ऑर्गेनिक कंपोस्ट की चाय या लिक्विड कंपोस्ट दिया है अच्छी उपज के लिए आप भी लिक्विड कंपोस्ट का उपयोग कीजिए लिक्विड या तरल कंपोस्ट को तैयार करने के लिए आप कंपोस्ट को रात भर के लिए पानी में भिगाकर रख दीजिए फिर अगले दिन लिक्विड कंपोस्ट को गमलों में सीधे डाल दीजिए अगर आपने सघन पौधे लगाए हैं तो आप हर दूसरे दिन इस लिक्विड कंपोस्ट को गमले में डालिए इस लिक्विड कंपोस्ट को गमले में डालने से जो पौधों को न्यूट्रिशन है वो अच्छे मिलेंगे और उनकी जो ग्रोथ है वो इससे बहुत अच्छी होगी स्मॉल स्पेस या गमलों में ज़्यादा टमाटर लेने के लिए इसमें आप हर सप्ताह एक बार नीम तेल के स्प्रे का इस्तेमाल कीजिए नीम तेल के स्प्रे से कई बीमारियों और कई कीड़ों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है टमाटर के पौधों में नियमित रूप से पानी देने से और नियमित रूप से जो लिक्विड खाद है वो मैंने इसमें दिया और मैंने इसमें नियमित तौर पर नीम तेल का स्प्रे करा उसके बाद इसमें काफ़ी मात्रा में टमाटर लगने लगे और उन टमाटर के फल के वज़न के कारण कई डालियाँ टमाटर की से टूट गई इसके कारण मुझे इसमें कुछ एक्स्ट्रा रस्सियों से इसको बांधना पड़ा ताकि इसको सपोर्ट मिल सके जैसा आप देख रहे हैं कि गमलों में लगाए गए टमाटर अब पकने लगे हैं टमाटर में ज़्यादा स्वाद और चटक लाल रंग के लिए मैंने गमले में मैग्नीशियम सल्फेट या एप्सम साल्ट का भी इस्तेमाल किया है एप्सम सॉल्ट को आप दो तरीक़ों से टमाटर में दे सकते हैं इसको टमाटर की जड़ों में दिया जा सकता है और इसको पानी में घोल कर स्प्रे के रूप में पत्तों में भी दिया जा सकता है गमलों जैसी स्मॉल स्पेस गार्डनिंग में अगर आपको बम्पर पैदावार लेनी हो तो आपको बताई गई चीज़ों को रेगुलरली देना पड़ेगा क्योंकि गमलों में सीमित मात्रा में संसाधन उपलब्ध होते हैं छोटी जगह होने के कारण गमलों में पानी बार बार देना पड़ता है इसी तरह से खाद भी हमें बार बार देना पड़ेगा क्योंकि जमीन की तुलना में गमलों में संसाधन सीमित हो जाते हैं अगर आप नियमित रूप से इस वीडियो में बताई गई टिक्स को अमल में लाते हैं तो स्मॉल स्पेस गार्डनिंग में आप भी अच्छे परिणाम ले सकते हैं और आपको भी अपने गमलों में पंपर उपज मिल सकती है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अन्य ऑर्गेनिक गार्डनिंग करने वाले से इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूले ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे इसी चैनल पर किसी नई जानकारी के साथ